अस्सलामुअलैकुम, वेलकम करता हूँ आप सबको अपने इस यूट्यूब चैनल में। अगर आपके मोबाइल में अचानक ये वाला मसला आ जाता है, इसको मैं कर देता हूँ ऑन, ठीक है, ये वाला। उसके बाद आप कुछ भी नहीं कर सकते, सिर्फ 2 उंगलियों से आप इसको ऊपर नीचे कर सकते हो, ठीक है। अगर ये आपके मोबाइल में अचानक ऑन हो जाता है तो इसको आपने किस तरह सॉल्व करना है। आपने 2 उंगलियों से इस तरह आपकी मोबाइल की जो सेटिंग है ना, आपने उस पर क्लिक कर देना, सेलेक्ट कर देना। उसके बाद आपने क्या करना है, डबल टच कर देना, ठीक है। डबल टच आप जैसे करोगे, उसके बाद आपने 2 उंगलियों के से आपने इसको स्क्रॉल डाउन कर देना, ठीक है, सेटिंग को। उसके बाद आपने ये मोर सेटिंग पे क्लिक कर देना है। ये जो है इसको आपने पहले एक उंगली से सेलेक्ट कर देना, फिर डबल टच दे के आपने स्क्रॉल डाउन कर देना है। और ये लास्ट पे एक ऑप्शन है एक्सेसिबिलिटी, आपने फिर से इसको सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद डबल टच कर देने, उसके बाद आपने ये टॉक बैक लिखा हुआ है, ठीक है। तो आपने इसको पहले सिलेक्ट कर देना और डबल टच कर देना, आपका ये ऑन होगा, ठीक है। और इसको आपने इसी तरह ये आ जाएगा और इसको ओके कर देना, डबल टच से आपने ओके कर देना, तो ये आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो ये आप लोग देख सकते हो, अभी मेरा मोबाइल ठीक हो गया, ये मुझे अभी आ गया। मैंने कहा चलो मैं आपके इल्म में भी इजाफा कर दूँ और आपको ये वीडियो बना के दूँ, ताकि आपके साथ अगर इस तरह हो जाता है तो फिर आसानी हो, आपको ये याद हो, ठीक है। आपने क्या करना है, आपने सेटिंग को ओपन कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपने ये मोर सेटिंग पे क्लिक कर देना है, नीचे ये एक्सेसिबिलिटी लिखा हुआ है, उसके बाद ये आपने इस पे क्लिक कर देना है। ये जब ये ऑन हो जाता है डबल टच पहले इसको सिलेक्ट कर देना है, उसके बाद आपने इसको ये इसी तरह ऑन होगा, ठीक है। आपने इसको ऑफ़ कर देना है, तो ये आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप मेरे चैनल पे नहीं हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।